उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मुंबई में कहा कि बुलडोजर शांति का प्रतीक हो सकते हैं। दरअसल मुंबई में उत्तर प्रदेश इन्वेस्टर समिट के एक कार्यक्रम में योगी से बुलडोजर के बारे में सवाल पूछा गया था। योगी से पूछा गया था कि क्या बुलडोजर शांति और विकास का संकेत हो सकता है, क्योंकि उसका इस्तेमाल कानून को लागू करने के लिए किया जा सकता है। इसके जवाब में सीएम योगी ने इसी बात को दोहरा दिया। योगी ने यह भी कहा कि ये यूपी में फिल्म सिटी स्थापित करने का विचार है, ना कि इसे मुंबई से दूर ले जाने का। बता दें कि योगी आदित्यनाथ को बुलडोजर बाबा के नाम से भी पुकारा जाता है। यूपी में अपराधियों की संपत्तियों को ध्वस्त करने के बाद उन्हें बुलडोजर बाबा का टैग मिला है।